कितना गुस्सा में है वो, अपना पिंजरा के पास आने नहीं दे रही है, मार रही है, देखो कैसे मार रही है। इन्हें बंगाली फिंच बोलते हैं और ये दोनों कपल है। और हम ना इसमें खाना देने गए चिड़िया को अपना, तो देखते अंडा दिया है। चलो मैं आप लोगों को अंडा दिखाता हूँ। अरे यार हम बड़ा वाला खोल दिए, अभी उड़ जाता सब। ये देखो ये देखो ये देखो, कुछ दिख रहा है आप लोगों को? ये बच्चा है उसका, क्यूट बच्चा है, देख लो। ये सब में दिया है कि नहीं, ये सब इसमें देगा। और इसमें क्या अवस्था है इसमें पता नहीं।